हेलो दोस्तों, आज मैं सिखाने वाला हूँ जैसे अनस्पायर्ड भाई वीडियो बनाते हैं, लास्ट में वाह वाह इफेक्ट लगाते हैं, वो आज मैं लगाना सिखाऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम गुलाम मौसम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल। अभी तक मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लो मेरी वीडियो एक भी मिस ना करने के लिए। तो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो। अब बात रही उसके लिए हमें एक ऐप्स की ज़रूरत पड़ेगी, उसका नाम है पावर डायरेक्टर। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिएगा, वहाँ पे आपको वाटर मार्क मिलेगा। तो आप जाके यूट्यूब पे सर्च कीजिए विदाउट वाटर मार्क पावर डायरेक्टर। तो बहुत सारे लोग अपने डिस्क्रिप्शन में वीडियो के नीचे लिंक दे रखेंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे वीडियो कोई भी बिना प्रॉब्लम का। वहाँ से आप डाउनलोड करके आपको पास भी बिना वाटर मार्क वाला पावर डायरेक्टर आ जाएगा। तो हमें चलना है एक पावर डायरेक्टर में अंदर। पावर डायरेक्टर के अंदर जाने के बाद एक आपको वीडियो शूट कर लेना है अपना शायरी वाला। सादा सिंपली शायरी वाला वीडियो बनाते हैं तो आपको वाह वाह इफेक्ट ज़रूरत पड़ता है बहुत लोग को। तो हमें क्लिक करना है अभी न्यू प्रोजेक्ट पे। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद 9:16 पे क्लिक करना है, ये जो दिख रहा होगा इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें वो वीडियो ले लेना है जिस वीडियो को हमने शूट किया है। जैसे शायरी बोल के शूट किया है तो हमें उस पर वो वीडियो ले लेना है। तो हम वीडियो ले लेता हूँ, मैं थोड़ा यहाँ पे रोक कर एक मिनट। तो मैं वो वीडियो ले लेता हूँ। यहाँ पे वीडियो पे क्लिक किया है, यहाँ पे प्लस का आइकन देख रहा होगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारा वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। 1 सेकंड, ये दूसरा वीडियो ले आ गया। मैं फिर से लेता हूँ रोक के वीडियो, 1 सेकंड रुक। तो मैंने वीडियो ले लिया। अब हमें ये देखना है कि मैं लिपसिंग कहाँ से कर रहा हूँ। देखिए मैं कहाँ से कर रहा हूँ, वो हमें यहाँ से करने के लिए मैं कर रहा हूँ लिपसिंग। तो हमें इस वीडियो पे क्लिक करना है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे पावर काइनमास्टर में कैंची वाला ऑप्शन होता है, इसमें ये है। इस पर क्लिक करने के बाद हमारा 2 भाग में ये हो जाएगा वीडियो। तो हमें ये वाला भाग उड़ा देना है, डिलीट कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद। तो हमारा ये हो गया। अब हम थोड़ा स्मूथनेस बढ़ा लेंगे, यानी फेस का क्वालिटी बढ़ा लेंगे थोड़ा। तो हमें इस पेन वाले आइकन पे क्लिक करना है, उसके बाद स्मूथनेस बढ़ा लेते हैं थोड़ा इसको। तो इस पर हम थोड़ा ये कम कर देंगे, 50 कर देंगे। ऐसे हम 30 रखेंगे, 30 कर देंगे। एक को 50, नीचे वाला को 30 करेंगे, ऊपर वाले को 50 रख देंगे, 51 50 जो भी हो। उसके बाद फिर वीडियो पे क्लिक करना है और फिर ना पेन वाला आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद यहाँ पे 3 ऑप्शन दिख रहा है, तो हमें बीच वाला पे क्लिक करना है। ये इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन दिख रहा होगा, ऐसा है 4 पर हम 3 ही का ज़रूरत हमको काम पड़ेगा। तो हम पहला फर्स्ट वाले को हम कर लेंगे 20 तक। 20 करने के बाद इसके बाद हमें कंट्रास्ट को थोड़ा 14 15 से बेसी मत रखिएगा, अपने हिसाब से रख लिया, मैं 12 रख लिया। अब इसके बाद यहाँ पे एक 100 वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, शटर नेशनल। तो हमें इसे 125 25 से ऊपर मत जाइए, अच्छा रहेगा, ये जितना कम रखिएगा उससे। तो हमारा कुछ इस तरह का देखिए, थोड़ा क्वालिटी अलग हो गया। तो हमें अभी बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना है। इसका पहले वीडियो पे क्लिक करने के बाद फिर पेन वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा होगा, वॉल्यूम पे क्लिक करने के बाद इसे हमें फुल कर लेना है। इसे फुल कर लेंगे, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फर्स्ट में आना है। उसके बाद फिर हमें वीडियो पे क्लिक करना है, हमें एक बैकग्राउंड म्यूज़िक लगाना है। तो हम बैकग्राउंड म्यूज़िक लगा देते हैं। तो मैं ले लेता हूँ जल्दी बैकग्राउंड म्यूज़िक। सॉरी, कभी कभी मिलता नहीं रहता जल्दी। तो हम ये बैकग्राउंड म्यूज़िक को ले लेते हैं। मेरे को ये मिल गया बैकग्राउंड म्यूज़िक। इस पर बैकग्राउंड म्यूज़िक पे क्लिक करना है। इसे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लस वाला आइकन बन गया, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद प्ले कर देंगे। प्ले करने के बाद देखिए हम इस तरह का बन गया। तो हमें फर्स्ट पे आना है, ऐसे बैकग्राउंड म्यूज़िक पे क्लिक करने के बाद क्लिक करना है, फिर पेन वाला आइकन पे क्लिक करना है। फिर वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो हमें वॉल्यूम पे क्लिक करना है। इसका वॉल्यूम कम से कम 30 रख लेना है, 30 35 40 से ऊपर मत रखिएगा, नहीं तो इसमें ज़्यादा है ये वॉल्यूम, इसका आवाज़ साउंड। तो हमें ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पे हमें प्ले कर लेना है, थोड़ा देख लास्ट में आना है। लास्ट में हमें वाह लगाना है ना, ये थोड़ा लास्ट में मेरा स्टारा है, तो मैं इसे थोड़ा काट लूँगा। तो वीडियो पे फिर से क्लिक करना, देखिए लास्ट में थोड़ा स्टारा है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद फिर इस पर क्लिक करना है, ऐसे ये पार्ट को हमें डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद
हमें लास्ट में थोड़ा वाह करना है, तो इसे थोड़ा हम बड़ा कर लेंगे जो हमारे को एडिटिंग करने में थोड़ा आसानी हो। तो हमें आना है यहाँ पे इतना दूर, वाह कहाँ पे थोड़ा ये देख लेना। मैं यहाँ पे लफ्ज़ ख़त्म कर दिया, मेरा शायरी ख़त्म हो गया, तो यहाँ पे वाह अच्छा लगता है ज़्यादा। देखिए यहाँ पे तो हमें ये बैकग्राउंड, ये म्यूज़िक पे क्लिक करना है, बैकग्राउंड म्यूज़िक पे हमें फिर इसे काट लेना है। अब इसे थोड़ा इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा इसे हटा लेना है साइड में हटाने के बाद इसके बाद हमें यहाँ पे आ जाना है इसके स्टार्टिंग में। इसे यहाँ पे काटे थे ना, यहाँ पे आ जाना है। फिर यहाँ पे जाने के बाद हमें वाह वाला इफ़ेक्ट ले लेना है, वो डाउनलोड करना पड़ेगा आपको, तो मैं उसका लिंक नीचे दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। बहुत ही आसानी तरीक़े से हो जाएगा डाउनलोड, उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं ले लेता हूँ जल्दी से कि टाइम वेस्ट ना हो। ये रहा मेरा वाह इफ़ेक्ट। तो इस पर क्लिक करना है, फिर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके हमें यहाँ पे इसे ऐड कर लेना है। तो हमें ये देखना है कहाँ पे ये बोले हुआ है, यहाँ पे से वाह। तो हमें इस पर ऐसे क्लिक करना है म्यूज़िक पे, यहाँ पे आ जाना है। उसके बाद फिर इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे ये पार्ट को हमें डिलीट कर देना है। इसके बाद हमें इसको यहाँ पे जोड़ देना है एकदम से टाके। जोड़ने के बाद हमें ज़्यादा रखना नहीं है, 1-2 लफ्ज़ तो हमें ज़्यादा लेना नहीं है। बस इस पर यहाँ पे क्लिक करके इसके बाद फिर इस पर क्लिक करना है, कैंची पे क्लिक करके यहाँ पे ये पार्ट को हम हटा देंगे। ये हमारा हो गया। अब इससे बैकग्राउंड म्यूज़िक को फिर हम जोड़ देंगे, जो लगे वाह एकदम प्रोफेशनल तरीक़ा से, एकदम झक्कास दिखेगा आप लोग का ये वीडियो में। इसे थोड़ा तो ये हमारा बनके रेडी हो गया, आप सुन सकते हैं। जाते ही शमशान में मिट गई लकीर, कि जाते ही शमशान में मिट गई लकीर, साथ साथ जल। अब उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करने के बाद प्रोड्रेस वीडियो कर देना है, यानी यहाँ पे जाके सेव टू गैलरी और SD कार्ड दिख रहा होगा। इस पर क्लिक करने के बाद फुल HD करना चाहते हैं तो फुल HD कर दीजिए, 720 पिक्सल का करना चाहते हैं तो 720 पिक्सल का कर दीजिए। उसके बाद प्रोड्रेस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ हमारा वीडियो तैयार हो गया। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। टेक केयर, बाय।